इंडिया में सबसे कम माइलेज देने वाली डीजल इंजन की गाड़ी कौन सी है? मैं आपको 10 वो गाड़ियां बताऊंगा जो कि डीजल इंजन में कम माइलेज देती हैं। वैसे आपको पता होगा डीजल की गाड़ियां काफ़ी अच्छा माइलेज देती हैं पेट्रोल के मुकाबले, लेकिन ये वो गाड़ियां हैं जो डीजल में अच्छा माइलेज नहीं देती। तो जानिए वो गाड़ियां कौन कौन सी हैं। चलिए शुरू करते हैं। टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई नई वीडियो देखने के लिए। ईसुज़ू डी-मैक्स वी-क्रॉस। वी-क्रॉस एक 5 सीटर पिकअप ट्रक है। ये ट्रक इंडिया में सिर्फ डीजल इंजन के ऑप्शन में मिलता है और इसका माइलेज है 12.4 kmpl का, जो कि इसे 10वीं पोजीशन पर लाता है इतने माइलेज की वजह से इस लिस्ट में। इसमें 2499 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 134 bhp की और टॉर्क है 320 Nm का। कार का बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 16,54,000 रुपये से। महिंद्रा एल्ट्यूरस G4। एल्ट्यूरस G4 एक 7 सीटर SUV कार है। ये गाड़ी इंडिया में सिर्फ डीजल इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसका माइलेज है 12.4 kmpl का और इसमें 2157 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 178 bhp की और टॉर्क है 420 Nm का। कार के बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 27,70,000 रुपये से। मैसेराटी लिवांटे। लिवांटे एक 5 सीटर SUV कार है। ये गाड़ी इंडिया में पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसमें डीजल इंजन का माइलेज है 12 kmpl का, जिसमें कि 2987 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 275 bhp की और टॉर्क है 600 Nm का। इसके अलावा गाड़ी में 2979 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है। इसका माइलेज इससे भी कम निकलेगा डीजल से भी। कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 1.5 करोड़ रुपए की। मैसेराटी क्वाट्रोपोर्ट। क्वाट्रोपोर्ट एक 5 सीटर सेडान कार है। ये कार इंडिया में डीजल और पेट्रोल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसके डीजल इंजन का माइलेज है 11.76 kmpl का। इसमें डीजल में 2999 सीसी यानी 2999 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 275 bhp की और टॉर्क है 600 Nm का। डीजल इंजन की एक खासियत होती है कि उसका टॉर्क ज़्यादा होता है। इसके अलावा गाड़ी में 2979 सीसी और 3799 यानी 2979 और 3799 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है और कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 1,71,00,000 रुपए की। लैंड रोवर रेंज रोवर। ये कार एक 5 सीटर SUV कार है। इस कार में पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन का ऑप्शन मिलता है। इसके डीजल इंजन का माइलेज है 11.49 kmpl का। इसमें आपको 4367 यानी 4367 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 335 bhp की और टॉर्क है 740 Nm का। इसके अलावा कार में 4999 यानी 4999 सीसी का पेट्रोल इंजन और 2993 सीसी का डीजल इंजन भी मिलता है, यानी डीजल में 2 इंजन के ऑप्शन। और गाड़ी के डीजल वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 1,82,00,000 रुपए की। वोल्वो XC60। XC60 एक 5 सीटर SUV कार है। ये गाड़ी सिर्फ डीजल इंजन के ऑप्शन में मिलती है इंडिया में और इसका माइलेज है 11.2 kmpl का। इसमें आपको 1969 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 190 bhp की और टॉर्क है 400 Nm का। कार की कीमत शुरू होती है 52,90,000 रुपये से। मर्सिडीज बेंज GLS। बेंज GLS एक 7 सीटर SUV कार है। ये कार इंडिया में डीजल और पेट्रोल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसके डीजल इंजन का माइलेज है 11 kmpl का, यानी 1 लीटर डीजल में ये 11 किलोमीटर तक चल सकती है। इसमें आपको 2987 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 258 bhp की और टॉर्क है 620 Nm का। इसके अलावा कार में 2996 यानी 2996 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है और कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 87,76,000 रुपये से। मैसेराटी ग्रैंड कैब्रियो। ग्रैंड कैब्रियो एक 4 सीटर कन्वर्टिबल कार है। ये गाड़ी इंडिया में डीजल पेट्रोल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसके डीजल इंजन का माइलेज है 10.2 kmpl का। इसमें आपको 4691 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 460 bhp की और टॉर्क है 520 Nm का। इसके अलावा कार में 4691 यानी 4691 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है और कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 2,46,00,000 रुपये से।
मैसेरेटी ग्रैंड ट्रिज्मो। ग्रैंड ट्रिज्मो एक 4 सीटर कॉप कार है। ये कार इंडिया में पेट्रोल डीजल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसके डीजल इंजन का माइलेज है 10.2 kmpl का। इसमें आपको 4691 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 460 bhp की और टॉर्क है 520 Nm का। ये बिल्कुल सेम इंजन वही है ग्रैंड कैब्रियो वाला ही ट्रिज्मो में भी। इसके अलावा कार में 4691 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है और कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 2,25,00,000 रुपए से। मर्सिडीज बेंज जी क्लास। जी क्लास एक 5 सीटर SUV कार है। ये कार इंडिया में डीजल पेट्रोल दोनों इंजन के ऑप्शन में मिलती है। इसके डीजल इंजन के माइलेज के बारे में बात करें तो वो है 8.13 kmpl का, यानी इसका माइलेज सबसे ही कम है डीजल इंजन में। ये वो कार है जिसका नाम है बेंज जी क्लास। इसमें 2925 यानी 2925 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 281 bhp की और टॉर्क है 600 Nm का। इसके अलावा कार में 3998 यानी 3998 सीसी का पेट्रोल इंजन भी मिलता है और कार के डीजल बेस वेरिएंट की एक शोरूम कीमत है 1.5 करोड़ रुपए से। तो ये वो 10 डीजल इंजन वाली गाड़ियां हैं जिनका माइलेज डीजल में सबसे ही कम है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको इनमें से कौन सी कार सबसे अच्छी लगी। हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए।